राम भाई सारे भाई ना स्वागत आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी अच्छे होंगे भाई। तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आई होप सभी अच्छे होंगे। तो राम राम भाई सारे भाई ने। तो गाइस जिस चीज का इंतजार था वो चीज आ चुकी है, क्योंकि न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर के न्यू बिग टायर आ चुके हैं। तो कितने टायर आए हैं, कौन से टायर आए हैं, सब कुछ इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। तो सबसे पहले जो भी चैनल पर है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर सेट कर लेना, ताकि ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियोस आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सके। तो गाइस जैसे कि सारे भाइयों को तो पता ही है कि रोहित भाई कुछ दिन पहले गए थे पंजाब न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर के लिए टायर ऑर्डर करने, और वहां पर न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर के लिए और साथ में सोनू भाई सुमित भाई ने भी अपने अपने ट्रैक्टरों के लिए टायर ऑर्डर कर दिए थे। तो गाइस फाइनली ऑर्डर किए हुए टायर आ चुके हैं, और कौन से टायर आए हैं सबसे पहले आप सब ये देख लो। जैसे कि वीडियो क्लिप में तो आप सबने देख लिया होगा कितने सारे टायर आ चुके हैं। तो इसमें न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर के लिए कौन से टायर है उसके बारे में बात करते हैं। तो गाइस जैसे कि आप सब देख सकते हो ट्रॉली में रखे हुए हैं टायर, जिसके रिम पर है येलो कलर का पेंट। तो ये बात तो साफ साफ क्लियर होगी कि ये टायर है जॉन डीरे ट्रैक्टर के लिए, जो कि शायद सोनू भाई ने ऑर्डर किए होंगे। तो अब बात करते हैं कि न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर के लिए कौन से टायर है। तो जैसे कि आप सब देख सकते हो मैंने यहाँ पर वीडियो फ्रीज कर दिया है। तो ये है न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर के फ्रंट टायर, जो कि 4 मंगवाए हुए हैं, क्योंकि दोनों साइड होने वाले हैं डबल डबल टायर। लेकिन गाइस इस वीडियो में कहीं भी बैक टायर नहीं दिखाई दे रहे न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर के। तो बैक टायर आए हैं या नहीं आए वो तो अभी तक कंफर्म नहीं हुआ। लेकिन अगर न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर के बैक टायरों के बारे में कोई भी डिटेल मिलती है तो नेक्स्ट वीडियो में आप सबको देखने को मिल जाएगी। तो उसके लिए बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और न्यू टायर कैसा लगे कमेंट बॉक्स में बता देना। तो वीडियो को ज्यादा लेंथी ना करते हुए मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।